क्या आप जानते हैं कि अंतरिक्ष उतना शांत नहीं है जितना आप सोचते हैं? अंतरिक्ष में हवा नहीं होती, इसीलिए आवाज को एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए माध्यम नहीं मिलता। इसीलिए हम अंतरिक्ष को आमतौर पर एक मौन और शून्य जैसी जगह मानते हैं, लेकिन असल में ये अपनी खास ध्वनियों में गूंजता है। ग्रह, तारे और यहाँ तक कि ब्लैक होल भी विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्सर्जित करते हैं। वैज्ञानिक इन तरंगों को ध्वनि में बदलते हैं, जो हम सुन सकते हैं। जैसे ब्लैक होल की आवाज कुछ ऐसी होती है। और ये है शनि ग्रह की आवाज। ये ध्वनियां हमें ब्रह्मांड के अद्भुत रहस्यों को समझने में मदद करती हैं।